A house like this. My name is Naseem. I live in Srinagar. Okay, this is the hilly area. Okay, yes, this is the hilly area and this is tent. This is also a tent and this is the hill. Okay, yes. Next. Yes. Bhupen introduced himself and said, I have come from Molan village in Assam. It rains heavily in our place. This is the place of Bhupen. Okay, this is the stair and you can see this is the pillar of bamboo. Okay, yes. Yes, hence our houses are made almost 10 to 12 feet above the ground. They are made on strong bamboo pillars. The insides of our houses are also made of wood. Okay, yes, because it rains heavily in our place. Yes. Question is, why are houses made on bamboo pillars where Bhupen live? Okay, yes, answer is because it rains heavily where Bhupen live. Okay, this is your answer. What kind of roofs do these houses have? Why are they made like this? Answer is, these houses have slant roofs because water does not stay at the roof. Okay, yes, water cannot stay in such type of roofs. Okay, yes, and also, yes, this is the roof. Okay, yes. Next, how does one enter these houses? Yes, answer is, one enter, you can rough it. Okay, yes, one enter these houses with the help of wooden ladder. Okay, this is your complete answer. Yes, next answer is, yes, next answer is, at night the ladder is removed from these houses. Can you tell why? Yes, at night the ladder is removed from these houses for protection from wild animals. Theek, from animals, you can write down. Yes, this is your proper answer. Okay, yes. Next question is, and this is chameli. Yes, I have come from Manali. Okay, yes, this is slant roof. Okay, this is slant roof. Ye dekhi slope hai isme. Okay, yes, yes. In which area is chameli the house? Yes, in which area is chameli's house? Yes, you can write down,
इन हिली एरिया इज चमेलीज हाउस इन यस इन रहने दीजिएगा आप इन हिली एरिया इज चमेलीज हाउस योर प्रॉपर आंसर ओके यस व्हाट इज द सिमिलैरिटी इन द रूप्स ऑफ चमेलीज एंड भूपेन्स हाउस यस बोथ हैव स्लैंट रूप्स ओके बोथ हैव स्लैंट रूप्स इज द सिमिलैरिटी इन द रूप्स ऑफ चमेलीज एंड भूपेन्स हाउसेस ओके दिस इज योर आंसर ओके यस नेक्स्ट यू कैन राइट डाउन लाइक दिस ओके एंड यू कैन राइट इट व्हिच एरिया यस व्हिच एरिया इन हिली एरिया इज चमेलीज हाउस यू कैन राइट डाउन लाइक दिस ओके यस हाउ डू रूप्स हेल्प इन देयर एरियाज ओके दिस इज योर क्वेश्चन ओके कैसे रूप जो है सहायता करता है इस तरह के क्षेत्रों में तो आंसर आपका हो जाएगा वाटर स्नो पानी या बर्फ डज नॉट एक्यूमुलेट ऑन देम इकट्ठे नहीं होते उन पर दिस इज योर आंसर ओके आर यू कैन राइट या फिर आप लिख सकते हो वाटर डज नॉट कलेक्ट ऑन देम या फिर वाटर कैन इजली फ्लो ठीक है आप या तो ये लिख सकते हो ये भी लिख सकते हो ओके यस देयर आर थ्री वे ये तीन तरीके हैं आप लिख सकते हैं मिताली एंड अनुज हैव कम फ्रॉम दिल्ली दे शोड पिक्चर्स ऑफ दिल्ली टू एवरीवन इन वन पिक्चर सीइंग वेरी हाई बिल्डिंग्स भूपेन सेड ओह सच टॉल हाउसेस हाउ डू यू क्लाइंब अप यस यस यू कैन राइट विद द हेल्प ऑफ वुडन लैडर यस इन सच टाइप ऑफ हाउस ओके विद यू कैन क्लाइंब with the help of wooden ladder okay but in such type of houses or flats you can say you will climb with the help of lifts okay with the help of lift or stairs aap lift se bhi ja sakte hain aur stairs se bhi ja sakte hain theek hai yes this is the tent okay and this is the flats multi storage buildings aur ye kya hai aapka ye chote ghar hai is par to aap stair se chadh sakte hain theek hai ye cheez yes lakdi ke bhi stair se bhi chadh sakte hain lekin isme aap yes you will take lift for अपर स्टोरीज ठीक है ऊपर के स्टोरीज के लिए आप लिफ्ट लेंगे या फिर स्टेयर से जाएंगे सीढ़ियों से यस लुक एट दीज हाउसेस एंड फाइंड आउट इफ देयर आर सिमिलर हाउसेस इन योर एरिया आल्सो यस आपके यहाँ भी कुछ छोटे भी हैं ऐसे भी हैं देखिए कुछ छोटे भी हैं कुछ ऐसे भी हैं आप लकड़ी के सीढ़ी से भी जा सकते हैं कुछ अलग अलग यस क्वेश्चन इज हाउ डू पीपल गो अप इन मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स ओके योर आंसर विल बिकम यस पीपल
यस पीपल गो अप इन मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग्स थ्रू स्टेयर्स आर लिफ्ट. दिस इज योर आंसर. ओके यस, लोग जाते हैं ऊपर मल्टी स्टोरी बिल्डिंग में किससे, स्टेयर्स या लिफ्ट से होकर के. ओके दिस इज योर प्रॉपर आंसर. यस नेक्स्ट. कांसीराम टोल्ड एवरीवन. यस दिस इज कांसीराम. ओके यस आई हैव कम फ्रॉम राजस्थान. ओके यस यू कैन सी सच टाइप ऑफ हाउस. ओके यस रेनफॉल इज वेरी स्केयर्स इन आवर एरिया. ओके मतलब रेनफॉल बहुत कम होता है हमारे क्षेत्रफल में. इट इज वेरी हॉट. टू वी लिव इन मड हाउसेस. द वॉल्स ऑफ दी हाउसेस आर वेरी थिक. दी वॉल्स आर प्लास्टर्ड विद मड. मिट्टी से लीप भी दिया गया है, मतलब पुताई भी हो गई, प्लास्टर भी कर दिया गया है, होती है मिट्टी से प्लास्टर्ड भी होती है दीवार. दी रूफ्स आर मेड ऑफ थ्रोनी बुशेस. ओके ये थ्रोनी बुशेस से बनी हुई है, जो इसकी ये लिंटर जो पड़ा है इसके ऊपर, जो छप्पर पड़ा है, ये रूफ ये कटीले झाड़ियों से बनी है. ठीक है यस वही होता है तो बनेगा क्या. ठीक है रेत में राजस्थान के बालू में तो वही होते हैं कटीले नाग फनी, आपको पता है ना. ठीक है यस तो ये देख लीजिएगा. ठीक है यस हाउस बोट. आंसर इज हाउस बोट डिफरेंट फ्रॉम अदर हाउसेस बिकॉज हाउस बोट डज नॉट स्टे एट वन प्लेस. दे कीप मूविंग अनलाइक अदर हाउसेस. ओके दिस इज योर आंसर. वो दूसरे घर की तरह जो है जगह स्थिर नहीं रहते, वो तो घूमते रहते हैं. ठीक है यस यस नेक्स्ट क्वेश्चन इज वुड यू लाइक टू लिव इन सच अ हाउस, इन सच टाइप ऑफ अ हाउस. यस आई लाइक टू लिव इन सच अ हाउस. व्हाई बिकॉज आई वुड लाइक टू लिव इन सच अ हाउस. ओके यस नेक्स्ट आंसर. लुक एट द हाउसेस इन योर नेबरहुड. व्हाट आर दे मेड अप मेड ऑफ. मेक अ लिस्ट. किससे बनी हुई है आपके पड़ोसी घर. यस दे आर मेड अप ऑफ सीमेंट ब्रिक स्टोन्स सैंड आयरन एंड स्टोन्स. ओके ओके दिस इज योर आंसर. कलेक्ट सैंपल ऑफ थिंग्स दैट आर यूज फॉर मेकिंग. दिस इज योर होमवर्क. ओके यस दिस इज योर होमवर्क. यस नेक्स्ट क्वेश्चन. लुक एट द पिक्चर एंड मैच. यस यू कैन सी हाउस बोट एंड हाउस ऑफ स्नो एंड हट. दिस इज शोइंग बाय रेड कलर. ओके यस मल्टी स्टोरीड बिल्डिंग एंड टेंट.
next question. Yes. MCQ types question. Yes, this is your answer. Yes. Karwans are movable house. Okay. Yes. It rains heavily all over this state. Yes, Assam. Assam is the correct answer. Okay. Yes. The villagers of Rajasthan lived in mud house. Okay. Lived in mud house. Yes. Answer D is correct. Okay. D is correct. Okay. This is the answer. Yes. Igloo are made up of snow. Okay. Yes. Next. True false. Yes. Kachcha houses are very strong. False. Yes. Early men lived in caves. True and false both. Yes, Assam is a state. Yes, wrong. यहाँ पानी कमी नहीं है. Yes, यहाँ पानी बहुत बरसता है. ठीक है. Yes, a house protects सुरक्षा करता है पानी और हवा से. सही है. Yes, birds live in houses. Yes, true and false both. Okay, घर में भी रहते हैं आदमी बनाए हुए और बाहर भी. Yes, Spyro lives in human's house. Okay. लेकिन और सब तो नहीं रहते ना. Okay. Yes. Next. Yes. Fill in the blanks. Question. Yes. Fill in the blanks. Okay. We can see many houseboats on the Dal Lake in Kashmir. Okay. A caravan is a house on wheel. Yes. House made from brick, stone and cement is called a pakka house. Is a permanent house. Is called a permanent house. Okay. Yes. The roof of a house depend upon the weather conditions. That area houses are found in Assam. Isme find odd one out. Find odd one out. ओके. इसमें आपको विसंगत वाले चीज बताना है. तो इसमें आपको पता चल गया है डस्टबिन. ओके. डस्टबिन अलग है. इसमें आपका एयर अलग है. इसमें आपका डॉक्टर कुछ ज़्यादा पढ़ा लिखा होता है. ठीक है. यस. और इसमें कारवा का ओ सॉरी कार कारवा सही है. कार. यस. दिस इज रॉन्ग आंसर. कार. ओके. इसमें डॉक्टर. इसमें एयर. इसमें डस्टबिन. यस. एंड इसमें आइस. इसमें ट्री का यूज जो है सही है. ठीक है. बाकी तो इसमें भी रहते हैं फ्लाइट में भी रहते हैं. आइस का घर होता है इग्लू तो उसमें भी रहते हैं बिल में भी रहते हैं. लेकिन पेड़ पर बंदर रहता है हम लोग तो नहीं रहते. ठीक है. तो आपका ट्री भी हो सकता है आइस भी हो सकता है क्योंकि बर्फ में हम लोग नहीं रहते. ठीक है. तो आप आइस को नहीं करेंगे. आइस सही होगा. हम लोग बर्फ में रहते हैं. ठीक है. ट्री हमारे लिए गलत होगा. तो आप ये आंसर देख सकते हैं. ओके. यस. यस. इसमें आपको बताना है राइट द वर्क ऑफ द पीपल. पेंटर टू पेंट द वॉल. प्लम्बर रिपेयर वाटर पाइप्स. कारपेंटर फॉर मेकिंग वुडन थिंग्स. गार्डनर
टू केयर फॉर गार्डन ग्राउंड मसान हु मेक्स थिंग्स फ्रॉम स्टोन ब्रिक स्टोन आर ब्रिक इलेक्ट्रिशियन रिपेयर इलेक्ट्रिकल सिस्टम आर्किटेक्ट टू डिजाइन बिल्डिंग यस दिस इज योर